हेलो गाइस, वेलकम चैनल। आप लोग कैसे? मैं बहुत अच्छा हूँ। सुबह सुबह आ जाता हूँ मैं ग्रोसरी का सामान लेने, उसके बाद हम आ जाते हैं टू व्हीलर लेने। जी हाँ, टू व्हीलर लेने आ गए हैं हम लोग। और ये देखो सिया, देखो सब सारे टू व्हीलर में बैठ बैठ के चेक कर रही है कौन सा लें और कौन सा नहीं लें। और ऐसे ये देखो, सबसे पहले इसने बैठी है स्कूटर पर, उसके बाद चली गई है सीधे बाइक पे। ये देखो बाइक पे चेक करने गई है, ये वाली बाइक लें या फिर वो वाली बाइक लें। और फिर इसने उठा ली बड़ी बाइक। वाह, इतनी इतनी सीसी वाली बाइक उठा लिया, उस पर बैठ के देखो स्टाइल फुल मारना है अपन को, चाहे अपन को चलानी आए या नहीं आए, स्टाइल तो पूरी मारनी पड़ेगी। और ये देखो स्टाइल मार रही है और कह रही चलो पापा अपनी दोनों की फ़ोटो खींचो। तो हमने फ़ोटो भी खींच ली। फिर उसके बाद सारा प्रोसीजर हो चुका था गाड़ी लेने का, टू व्हीलर लेने का। और फिर ये देखिए हमने ले लिए शानदार स्कूटर जुपिटर। और ये हमने नहीं, ये लिए गुड़िया ने। और फिर उसके बाद हम आ जाते हैं आइसक्रीम खाने के लिए। और आइसक्रीम खाने हम आते हैं ज्ञानीज़ में, जो कि एक मस्त है, जल महल जैसा ही है ज्ञानीज़। यहाँ पर वैशाली नगर में जरूर खाइए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।